हेलो दोस्तों। नमस्कार दोस्तों टिकमस चैनल में आपका स्वागत है। मैं आपको बहुत ही बढ़िया गुड न्यूज़ दे दूं कि गुड न्यूज़ ये है कि जो आरआरबी यानी रेलवे ग्रुप डी की जो भर्ती निकली हुई 62,907 पदों के लिए, अगर आपने उसके लिए आवेदन कर दिया है तो उसके लिए मैं ऑप्शन बताऊंगा। ठीक है, जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया है वो 28 फरवरी तक रुक जाएं। मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा रहा हूं दोस्तों। ये दिया हुआ रेलवे मंत्रालय ने आयु, शैक्षिक योग्यता और परीक्षण की भाषा तथा परीक्षा शुल्क संबंधित शर्तों में कुछ संशोधन की घोषणा की है। तदनुसार संशोधित पात्रता के साथ संशोधित ऑनलाइन आवेदन दिनांक 28/2/2018 से भरते हुए उपलब्ध कराए जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन भरने की जो अंतिम तिथि है वो आप लोग दोस्तों देख पा रहे होंगे 31/3 यानी 31 मार्च तक बढ़ाई गई है। ठीक है, तो आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया, जो भरना चाहते हैं, वो इत्मीनान से आराम से 28 फरवरी के बाद फॉर्म अप्लाई करें, क्योंकि 28 फरवरी तक बोर्ड में साइड अपडेट की जाएगी। ठीक है, साइड में जो भी संशोधन किए गए हैं वो उसमें इंक्लूड किए जाएंगे। तो दोस्तों मेरा आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग फॉर्म भरने से पहले इस वीडियो को ज़रूर ध्यान में रखते हुए इसको ज़रूर अपने दोस्तों को शेयर करें, इसलिए कि उनके साथ भी ऐसा ना हो जाए। क्योंकि आपको फिर उसके बाद क्या करना होगा, इसमें ऑप्शन आ जाएंगे, फिर आपको संशोधन करने होंगे। आपने जो भी डिटेल दी होगी फिर उसको आपको मॉडिफाई करना होगा। ठीक है, तो इसको इसको आप करें, परेशान हो कैफे फिर जाएं, तो उससे अच्छा है कि आप को मैं ये पहले से ही इंडिकेट कर देना चाहता हूँ। मैं न्यूज़ दिखा रहा हूँ, देखिए रेलवे बोर्ड अहमदाबाद, ये अहमदाबाद की, ठीक है, अपडेटेड साइट है जो कि रेलवे बोर्ड की है। और आप लोग सामने देख रहे हैं, नोटिफिकेशन में आपको दिखा रहा हूँ, ऑनलाइन दिखा रहा हूँ, तो इसलिए कन्फ्यूज़न में बिल्कुल भी ना रहें। किसी भी वीडियो को देख के कंफ्यूज मत हो। ठीक है, तो फॉर्म लास्ट डेट बढ़ गई है। ठीक है, तो बिल्कुल भी परेशान ना हो। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करके जाइएगा और अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। और जो मेरे न्यू व्यूवर हैं जिन्होंने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दोस्तों ज़रूर प्रेस कर लें। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको टाइमली नोटिफिकेशन दोस्तों मिलता रहेगा। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे।